So, last time I told you I used the residue theorem to prove to evaluate some integrals of real functions. Today also we will do some proper we will evaluate some proper integrals, but today the integrand will involve some trigonometric functions. So I will begin with this integral, which I intend to prove to be equal to so this is a different type today. Here integrand involves trigonometric function also. Last time it was purely rational function, and we have to prove this integral to be equal to pi upon e. We have to prove this thing. And what observation you can get here to transform this integral into real integral is the following. You note that we have this thing e I x can be written as cos x plus I times sin x. So is wajah se aap ye dekh sakte hain ki this integral ko agar main naam first de deta hoon, so the integral 1 is real part of this integral minus infinity to infinity. This is e I x upon x square plus 1 whole square dx. And ab ye function jab aapko mila to aap is function ko aise dekh sakte hain ke which this integral, ye last wala integral jo bhi maine likha, this which represents the integration of this function f of z equals to e I z upon x square plus sorry z square plus 1 whole square on the real axis. Agar is complex function ka aap real axis pe integration karo, this is to wo integration aapke paas ye integral improper integral hai minus infinity to infinity e power I x on x square plus 1 whole square dx. तो हम ये आपके पास कॉम्प्लेक्स फंक्शन आ जाएगा अब आपके पास के इस फंक्शन का रियल एक्सिस पे इंटीग्रल आपके पास ये गिवन फंक्शन आता है जिसका रियल पार्ट आपके पास गिवन इंटीग्रल 1 है, तो आप इस फंक्शन को कंसीडर करें. अब इस फंक्शन को देखते हैं, अगेन वही प्रोसीजर देखेंगे कि इसके पोल्स कहाँ पर हैं. तो अगर आप ये फंक्शन देखें एफ जेड इक्वल्स टू ई आई जेड, can you tell me where do its poles lie? कोई बोल सकता है कि इसके poles कहाँ पर हैं? can you see its pole, location of its pole? plus minus I पे है, not one, plus minus I है, ठीक है ना? okay good. so this function has poles of order let me order dash at z equals to plus minus 1. ठीक है जी, अब मुझे बताओ sorry plus minus i, इसका poles हैं plus minus i पे, तो उन poles का order कितना है? Are they simple poles हैं, double poles? Order कितना है poles का? 2. Order 2 है, ठीक है जी, ठीक है, order 2 है. तो क्योंकि आप इसको फैक्टराइज करो तो यू विल गेट के जेड माइनस आई का होल स्क्वायर इनटू जेड प्लस आई का होल स्क्वायर आप इसको लिख सकते हो, ठीक है जी. तो यूजुअली हमें कंटूर इंटीग्रेशन यूज करनी है तो वी आर कंसर्न्ड अबाउट ओनली दोज पोल्स व्हिच लाई अबाउट द रियल एक्सिस और इन द अपर हाफ प्लेन. तो आपके केस में यहाँ पर एक ही पोल है जो अपर हाफ प्लेन में लाई कर रहा है. नाउ व्हाट यू डू, यू चूज अ रेडियस आर सफिशियंटली लार्ज के उसका जो आर जो है वो आई के मॉडल से बड़ा हो जाए ताकि ये
एक सेमी सर्कल जब आप ड्रा करें तो वो सेमी सर्कल आपके पास इस सिंगुलरिटी को, इस फंक्शन की सिंगुलरिटी को ये कवर करे. लेट दिस बी द सेमी सर्कल सी आर एंड दिस बी द सेगमेंट माइनस आर टू आर. तो नाउ दिस इज अ रीजन, इस रीजन के अंदर आपके पास दिस फंक्शन एफ हैज सेमी सर्कुलर रीजन. इसकी बाउंड्री एक सेमी सर्कल है और एक ये सेगमेंट है रियल एक्सेस पे. तो इस सेमी सर्कुलर रीजन के अंदर फंक्शन एनएलटी के एक्सेप्ट एट वन पॉइंट विच इज अ पोल ऑफ ऑर्डर टू. तो देयरफॉर व्हाट यू हैव बाय कॉशी रेजिड्यू थ्योरम आपके पास इंटीग्रल क्या आएगा. इंटीग्रल क्योंकि ये आपके पास इसी कंटूर पे इंटीग्रल है, तो कंटूर के दो पार्ट्स हैं. एक आपके पास सेगमेंट है माइनस आर टू आर, ये काउंटर क्लॉकवाइज इसकी ओरिएंटेशन है. तो माइनस आर टू आर इट विल बी ई आई एक्स, रियल है तो आप वाई वाला पार्ट लिखो ही नहीं. एक्स स्क्वायर प्लस वन होल स्क्वायर डी एक्स एंड द सेकेंड पार्ट विल बी दी ये सेमी सर्कल सी आर ई आई जेड अपान it is z square plus 1 whole square dz and Cauchy residue theorem ke according it has to be equal to the sum 2 pi I times the sum of residues, but here we have exactly one residue kyunki ek hi pole hai, it has to be residue of this function f at I. So now we calculate first this residue of f at I. So residue of f at I जब हमने कैलकुलेट करना है तो रेजिड्यू क्योंकि पोल है, तो पोल का जब आपको ऑर्डर है तो रेजिड्यू का फॉर्मूला आपके पास बड़े आसानी से हो जाता है कि इस केस में पोल का ऑर्डर 2 है तो रेजिड्यू हैज टू बी z गोज टू y d अपॉन dz z माइनस i स्क्वायर f ऑफ z. तो f ऑफ z में से आप कैंसिल कर लीजिएगा z माइनस i स्क्वायर को. व्हाट यू आर लेफ्ट विद, यू आर लेफ्ट विद दिस लिमिट z tend to z to z going to I, it you will be left with d upon dz e I z upon z plus I whole square. अब बस इतना ही आपके पास बचेगा. तो let us compute this first is derivative. So what is the derivative of d upon dz e I z over z plus I whole square. This derivative has to be z plus I whole square into e I z ka derivative kya aega, I bahar aega e I z minus, then it is the e I z as it is and the derivative of the numerator ka derivative aega 2 times z plus I into e I z or phir overall numerator aapke paas aata hai z plus I ka स्क्वेयर का होल स्क्वेयर हो जाएगा 4 आ जाएगा. तो वंस यू सब्स्टिट्यूट द लिमिट, तो लिमिट आप इसमें सब्स्टिट्यूट करोगे तो यू विल गेट द वैल्यू z प्लस i स्क्वेयर. तो वैल्यू आपके पास, पहले तो कुछ चीज कैंसिल कर सकता हूँ, z प्लस i फैक्टर कॉमन आप निकालो न्यूमरेटर से भी और डिनोमिनेटर से भी. तो न्यूमरेटर में z प्लस i का फैक्टर रिड्यूस हो जाएगा, तो आपके पास i सब्स्टिट्यूट करो क्योंकि नाउ इट इज नॉट अ जीरो बाय जीरो फॉर्म और इनडिटरमिनेट फॉर्म तो है नहीं है. यू डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट z इक्वल टू i, यू विल हैव i इनटू i प्लस i e टू पावर i डॉट z की जगह i करोगे तो इट विल बी माइनस 1 हो जाएगा, तो माइनस 2 तो i प्लस i e माइनस i. अब न्यूमरेटर में क्या होगा, न्यूमरेटर से भी पावर 1, सॉरी वी डोंट हैव z प्लस i, यहाँ से खत्म हो गया है, मुझे यहाँ लिखना नहीं है, यहाँ पर नहीं है, ये एक फैक्टर हमने कैंसिल कर दिया है न्यूमरेटर के साथ इसका. तो न्यूमरेटर में आपके पास i प्लस i की पावर 3 है. तो यू सी व्हाट यू सी व्हाट इट इज, डिनोमिनेटर में i प्लस i पावर 3 है. So you have some values left with you now. Is this is a numerator mein aapke paas i plus i 2i or i multiply ho jayega to minus 2 ho jayega. So e minus 1 minus 2 e minus 1 numerator mein 2i ka cube hai to 8, to i ka cube kya hota minus i, ye ho jayega. So cancellation karne ke baad what you are left with is
ए माइनस आई अपान फोर टू आई बचेगा ए माइनस, तो अब इसको फर्दर सिंपलीफाई करो तो आई को नोमिनेटर में लो तो माइनस आई अपान टू ई, ठीक है ये रेजिड्यू है अब आपके पास, दैट मींस दिस इज द रेजिड्यू ऑफ दिस फंक्शन एफ एट आई, तो इसको सब्स्टिट्यूट करो यहाँ इस इंटीग्रल में, तो साथ में मैं ये इंटीग्रल ओवर दिस सेमी सर्कल को भी राइट हैंड साइड शिफ्ट करूंगा, तो व्हाट आई हैव दस वी हैव दिस इंटीग्रल माइनस आर टू आर इट इज ई आई एक्स अपॉन एक्स स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर टी एक्स, तो ये इंटीग्रल मैंने राइट हैंड साइड शिफ्ट करना है, इट हैज टू बी टू पाई आई टाइम्स रेजिड्यू कितना आया आपके पास रेजिड्यू माइनस आई अपॉन टू ई है, माइनस राइट हैंड साइड से जो इंटीग्रल शिफ्ट किया आपने दैट इज सी आर ई आई जेड अपॉन जेड स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर डी जेड, तो थोड़ा सा सिंपलीफाई करते हैं आई और आई का माइनस वन और माइनस प्लस हो जाएगा टू टू कैंसिल हो जाएगा, यू आर लेफ्ट विद पाई अपॉन ई माइनस इंटीग्रल सी आर ओवर सी आर सेम सर्कल ई आई जेड जेड स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर डी जेड। नाउ अब हमें क्या क्या एस्टेब्लिश करना है, हम लिमिट आर गोज टू इन्फिनिटी ले लेंगे, तो बट उसके लिए मुझे ये शो करना है कि उसके लिए जो सेकेंड जो इंटीग्रल है राइट हैंड साइड में वो जीरो को जा रहा है एज आर गोज टू इन्फिनिटी, तो पहले इसके एस्टिमेट देखिएगा ऑन द सेमी सर्कल आर जहाँ पर मॉड जेड इक्वल्स टू आर है, तो लुक एट दिस नंबर मॉड जेड स्क्वेयर प्लस वन ट्राइंगल इन इक्वलिटी लगाओ इट हैज टू बी ग्रेटर देन इक्वल टू मॉड जेड स्क्वेयर माइनस वन होल स्क्वेयर, तो सेमी सर्कल पे मॉड जेड इक्वल्स टू आर है तो इट विल बी आर स्क्वेयर माइनस वन होल स्क्वेयर, एंड ऑल्सो मॉड ई आई जेड, मॉड ई आई जेड कितना होता है, मॉड ई आई जेड आपके पास हैज टू बी दी ई आई जेड का हैज टू बी ई टू पावर रियल पार्ट ऑफ आई जेड, तो रियल पार्ट ऑफ आई जेड अगर आप देखें तो जेड को एक्सप्रेस आई वाई सब्स्टिट्यूट करें तो रियल पार्ट इसका माइनस वाई आएगा, इट हैज टू बी टू माइनस वाई, तो क्योंकि आपका सेमी सर्कल जो है आपका सेमी सर्कल जो है आपका सेमी सर्कल अपर हाफ प्लेन में है, तो अपर हाफ प्लेन में वाई पॉजिटिव है, तो वाई पॉजिटिव होने की वजह से आपके पास ये नंबर लेस देन और इक्वल टू वन हो जाता है, ये वो लेस देन आर इक्वल टू वन हो जाएगा, तो देयर फोर आपके पास ही इंटीग्रेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा अब आपके पास, देयर फोर आपके पास जो ये टोटल इंटीग्रेंट है ये आप टोटल इंटीग्रल ले लीजिएगा जेड स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर डी जेड, इसका वैल्यू आपके पास लेस देन आ जाएगा वन अपॉन आर स्क्वेयर माइनस वन होल स्क्वेयर इंटीग्रल ओवर दिस सेमी सर्कल ऑफ रेडियस आर मॉड डी जेड, तो ये तो आर का लेंथ बच गई सेमी सर्कल की विच इज पाई आर, तो ये टोटल आपके पास बचेगा पाई आर अपॉन आर स्क्वेयर माइनस वन स्क्वेयर, तो नोमिनेटर देखिएगा नोमिनेटर इज नोमिनेटर का डिग्री ज्यादा है तो नोमिनेटर डोमिनेटिंग टर्म होने की वजह से दिस विल गो टू जीरो एज आर टेंड्स टू इन्फिनिटी, तो देयरफॉर ये जो इंटीग्रल है आपके पास के लिमिट आर गोइंग टू इन्फिनिटी इंटीग्रल ओवर दिस सेमी सर्कल ऑफ दिस फंक्शन ई आई जेड अपॉन जेड स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर डी जेड ये इंटीग्रल जीरो है, तो अब इक्वेशन जो मैंने पीछे आई थिंक इसको मैं डबल स्टार मार्क किया है, तो फ्रॉम डबल स्टार वी हैव from double star we get the required not exactly still required this is r goes to infinity minus r to r e I x upon x square plus 1 whole square dx is equal to pi by e, तो ये आपका आपके पास है, तो note that this is a Cauchy principle value, तो thus the Cauchy principle value of minus integral
एक्स अपॉन एक्स स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर एग्जिस्ट, ठीक है, एग्जिस्ट एंड इट्स रियल पार्ट इज, इसका रियल पार्ट क्या है, लुक एट इट्स रियल पार्ट, इट्स रियल पार्ट इज कॉस एक्स अपॉन एक्स स्क्वेयर प्लस वन होल स्क्वेयर टी एक्स. दिस इज अगेन द कॉची प्रिंसिपल वैल्यू, ठीक है. बट इंटीग्रेंट बींग एन इवन फंक्शन है, देखिए अब ये इवन फंक्शन है, एक्स को माइनस एक्स से रिप्लेस करो, यू आर गोइंग टू गेट अगेन द बैक सेम इंटीग्रेंट. तो इन केस ऑफ इवन फंक्शंस कॉची प्रिंसिपल वैल्यू एग्जिस्ट करती है, तो आपका इंटीग्रल भी कन्वर्जेंट होता है. तो सिंस द इंटीग्रेंट इट्स एन इवन इवन फंक्शन, इवन फंक्शन, सो वी सी दैट this integral converges. Cos x upon x square plus 1 whole square dx converges, और इसके कन्वर्ज करती है तो इसकी वैल्यू वही होगी जो कॉची प्रिंसिपल वैल्यू है, कॉची प्रिंसिपल वैल्यू है पाई बाई टू, और यही हमें प्रूव भी करना था, पाई बाई ई, सॉरी पाई बाई ई, दिस वाज इट. सो इज इट ओके, यू हैव एनी क्वेश्चन? सो इस केस में, अगर इस केस में आप नोटिस करें तो इस केस में आपके पास मिक्स था रैशनल, आपके पास पॉलिनोमियल भी था और आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस भी थे. अब हम वो वाले के कंसीडर करेंगे, नाउ वी विल कंसीडर जहां पे इंटीग्रल्स आपके पास डेफिनेट इंटीग्रल है, इट इज नॉट एन इम्प्रॉपर, डेफिनेट मीन्स व्हेन यहां पे आपके पास फाइनाइट लिमिट है. तो वेयर यू हैव फंक्शंस ऑफ दिस फॉर्म, फंक्शन जो है समथिंग साइन थीटा कॉस थीटा के फॉर्म में है, तो वेयर इंटीग्रेंट इज ऑफ दिस फॉर्म, तो उस केस में हम क्या अश्यूम कर सकते हैं, उस केस में हम ये मान सकते हैं कि थीटा इज एन आर्गुमेंट ऑफ सम कॉम्प्लेक्स नंबर, सो दैट व्हेन यू सब्स्टिट्यूट, लेट मी स्टार्ट, सब कुछ इसी एग्जांपल में कवर हो जाएगा. This is third type of the integral that we are doing. We have to evaluate this integral. Evaluate, not only evaluate, indeed, I have to show this integral to be 0 to 2 pi d theta upon 1 plus a sine theta is equal to 2 pi upon square root of 1 minus a square, where माइनस वन लेस देन ए लेस देन वन, ठीक है, ये इंटीग्रल कैलकुलेट करेंगे. यहाँ आपके पास एक्स वगैरह कुछ नहीं, ये प्योरली फंक्शन साइन और कॉस थीटा की टर्म्स में, तो आप क्या करेंगे यहाँ पर इस केस में? पहली चीज तो जो नोटिस करें आप वहां पर वो ये है कि अगर ए जीरो आ जाता आपके पास, तो ए जीरो सब्स्टिट्यूट करो दोनों साइड, तो आपके पास लेफ्ट हैंड साइड में सब्स्टिट्यूट करो तो आप इंटीग्रल डायरेक्टली कैलकुलेट करके इंटीग्रल की वैल्यू 2 पाई आती है, तो वो वैलिड है, ठीक है. तो द फॉर्मूला इज वैलिड. सो हम a इक्वल टू 0 को अलग से वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है, तो दैट मींस ये डायरेक्टली वेरीफाई होता है. सो वी ऑमिट दिस केस, हम प्रूफ इसका नहीं करेंगे क्योंकि ये डायरेक्टली फॉलो हो जाता है. तो नेक्स्ट व्हाट यू आर गोइंग टू डू इस केस में, आप क्या करते हैं, यू सब्स्टिट्यूट जेड टू बी इक्वल टू ए आई थीटा. तो वंस यू सब्स्टिट्यूट जेड इक्वल टू ए आई थीटा, तो ये क्लियर हो जाता है कि मॉड ऑफ जेड इक्वल टू 1 है, दैट मीन्स आपको इंटीग्रेशन यूनिट सर्कल पे करनी है. तो जेड इक्वल टू ए आई थीटा करोगे तो डी थीटा किसके बराबर आएगी, लुक एट डी जेड, आपके पास आएगा आई e i theta d theta. तो this implies that that is d theta आपके पास यहाँ पर आ जाएगा d z upon i z.
अब आपको साइन थीटा कैसे रिप्लेस करना है, यू नो दैट साइन जेड साइन थीटा को आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं जेड माइनस जेड इनवर्स अपॉन टू आई, और अगर कॉस थीटा होता तो कॉस को भी आप ऐसे ही वेरीफाई कर सकते थे क्योंकि कॉस का भी आपको फॉर्मूला मालूम है, क्योंकि साइन क्या होता है, साइन होता है ई आई थीटा माइनस ई आई माइनस थीटा अपॉन टू आई, तो ये इसमें सब्स्टिट्यूट। अब ये सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो इस इंटीग्रल में तो देखिए क्या आ जाता आपके पास, दस ये इंटीग्रल किसके बराबर आ जाता है, यहाँ पर मॉड जेड इक्वल्स टू ये सॉरी जीरो टू टू पाई रखते हैं पहले, ये आपके पास डी थीटा अपॉन वन प्लस ए साइन थीटा। तो अब आप जब आपने इसको रिप्लेस किया थीटा को समथिंग जेड जेड ये सब्स्टिट्यूशन करी जेड इक्वल टू आई थीटा तो आपके पास मॉड जेड इक्वल टू वन आ जाता है, डी थीटा आपके पास आ गया डी जेड अपॉन आई जेड, तो ये आपके पास आ गया वन प्लस ए साइन की रिप्लेसमेंट क्या है जेड प्लस सॉरी जेड माइनस जेड इनवर्स अपॉन टू आई। ठीक है, अब आप इसको सिंप्लीफाई करो तो पहले टू आई से मल्टीप्लाई करो तो टू आई का एलसीएम निकाल लो तो आपके पास क्या हो जाएगा, ये टू आई का एलसीएम होगा तो नोमिनेटर आपके पास आ जाएगा टू आई प्लस ए टाइम्स जेड माइनस जेड इनवर्स को मैं वन अपॉन जेड भी लिख सकता हूँ। ठीक है, तो टू आई इसका ये अब नोमिनेटर में चला जाएगा, नोमिनेटर में आ जाएगा डी जेड अपॉन आई जेड। ठीक है, इंटेग्रल मॉड जेड इक्वल्स टू वन। ठीक है, ये आपके पास आ गया। अब आई और आई नोमिनेटर में कैंसिल हो गए हैं आपके पास, तो अगेन डिनोमिनेटर में आप एलसीएम जेड से निकालो तो जेड को मल्टीप्लाई करोगे आप तो आपके पास डिनोमिनेटर में देखिए हो जाएगा टू आई जेड प्लस ए से भी साथ में मल्टीप्लाई करो जेड जेड स्क्वेयर हो जाएगा माइनस ए हो जाएगा तो जेड नोमिनेटर में भी जाएगा तो टू जेड हो जाएगा, आई आई कैंसिल हो गए डी जेड अपॉन जेड तो जेड जेड भी कैंसिल हो जाएंगे, अब हमारे पास मॉड जेड इक्वल्स टू वन। ठीक है, तो जेड और जेड भी कैंसिल हो गया, हमारे पास सिर्फ बचा आपके पास टू डी जेड बच गया। ठीक है, तो अब आपके पास आ गया ये इंटीग्रल आ गया आपके पास इंटीग्रल मॉड जेड इक्वल्स टू वन टू टाइम्स डी जेड अपॉन टू आई जेड प्लस ए जेड स्क्वेयर माइनस ए। तो ऐसा करते हैं, फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं, ए कॉमन निकाल लेते हैं तो ए कॉमन निकालूंगा मैं तो आई कैन राइट इट एज टू अपॉन ए डी जेड, तो ये आपके पास इसको थोड़ा जेड स्क्वेयर प्लस ट्वाइस ए आई अपॉन ए जेड माइनस इट हैज टू बी समथिंग हियर आल्सो, यहाँ क्या होएगा ए कॉमन है तो वन आएगा, ओके इट विल बी माइनस वन, इट विल बी माइनस वन, इज इट ओके, यहाँ तक क्लियर है बोलो? यस सर। तो अब ये एक फॉर्म में आ गया है, तो अब आप क्या करो, अब फंक्शन को पुट एफ जेड इक्वल्स टू टू ए टू अपॉन ए अपॉन जेड स्क्वेयर प्लस ट्वाइस आई अपॉन ए जेड माइनस वन। ठीक है, तो ये तो क्लियर है कि इस फंक्शन के पोल्स होंगे आपके पास, क्योंकि डिनोमिनेटर आपके पास just a minute. So okay, now the denominator you see here is a quadratic, and if you solve it for quadratic roots, its roots, then I'm not going to solve it, I'm just going to write it as, then this f has simple poles, simple poles will be when this quadratic polynomial in the denominator has distinct roots, simple poles at the following point, z1 first ko root hoga iska
माइनस वन प्लस वन माइनस ए स्क्वेयर अपॉन ए इनटू आई एंड अनदर विल बी z2 minus 1 minus 1 minus a square upon a into I. These are two roots of this quadratic polynomial in the denominator, and these two happens to be poles of this function f. And now we can write this function as, thus we can factor this function as numerator to constant there, you don't have to make any change here. So denominator you can write z minus z1 into z minus z2. But हमारे पास जो अभी integration वाला path है, integration वाला path अभी आपके पास unit circle है, तो we will be concerned only about with z1 and z2 only, those पॉइंट्स z1 वर्सेस z2 में से जो ही जो आपके पास यूनिट सर्कल के अंदर है, जो यूनिट सर्कल के बाहर होगा वी डोंट हैव टू डू एनीथिंग विद दैट. जस्ट अ मिनट. सो लेट्स चेक फर्स्ट दैट व्हिच वन ऑफ द टू z1 एंड z2 लाइज इन दिस यूनिट सर्कल. Now what is given to you, you are provided with this, that this more a lies between minus 1 and 1. So minus 1 and 1 may lie karta hai, so let us look at this mod of z2. Mod of z2 has to be minus 1 minus 1 minus a square upon a times I ka modulus. तो आप आई का मॉडुलस तो वन होगा, यू जस्ट ब्रिंग आउट दिस माइनस आल्सो मॉडुलस से, वो भी खत्म हो जाएगा. यू विल बी हैविंग वन प्लस वन माइनस ए स्क्वायर अपॉन मॉड ऑफ ए. तो आपके पास सिंस ए का ये वैल्यू है, तो इसका मतलब ये जो नंबर मॉडुलस z2 है एंड दिस इज गोइंग टू बी ग्रेटर देन 1. ये क्लियर है यहां से, ये लुक एट दिस नंबर, क्योंकि ये पूरा रियल नंबर जो है, ये दिस इज अ रियल नंबर व्हिच इज ग्रेटर देन 1. तो आल्सो z1 और z2 को अगर जब आप मल्टीप्लाई करें क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स किसके बराबर आएगा, दैट हैज टू बी द कांस्टेंट पार्ट इन द क्वाड्रेटिक पार्ट. क्वाड्रेटिक पार्ट में कांस्टेंट पार्ट जो है वो माइनस वन है, तो इट हैज टू बी वन. तो प्रोडक्ट का, रूट्स के प्रोडक्ट का जो मॉडुलस है वो वन है, और जेड टू का मॉडुलस ग्रेटर देन वन है. तो इसका मतलब, इसका मतलब मॉड जेड का जो मॉड जेड वन का जो मॉडुलस है, मॉड जेड वन का मॉडुलस ग्रेटर देन आर इक्वल टू वन नहीं हो सकता. तो इट फॉलोज इसका मॉडुलस, मॉड जेड वन का जो मॉडुलस है, दैट हैज टू बी वन. तो दो रूट्स में से एक रूट आपके पास यूनिट सर्कल के बाहर आ रहा है, और जेड वन आपके पास यूनिट सर्कल के अंदर है. तो सो वी हैव ओनली कंसर्न विद दिस वन पोल दैट लाइज इनसाइड द सर्कल, एंड उसी पे हमें रेजिड्यू पे कैलकुलेट करना होगा. रेजिड्यू ऑफ दिस फंक्शन कैपिटल एफ एट जेड वन, तो सिंपल पोल होने की वजह से इट हैज टू बी लिमिट जेड टेंडिंग टू जेड वन, जेड माइनस जेड वन एफ ऑफ जेड. तो इट हैज टू बी लिमिट जेड टेंडिंग टू जेड वन ट्वाइस आई अपॉन ए जेड वन माइनस जेड टू, सॉरी इट हैज जेड माइनस जेड टू. तो z1 directly substitute करो, क्योंकि roots distinct है, denominator zero नहीं होगा. It has to be twice a upon z1 minus z2. तो z1 minus z2 को अगर ये देखिएगा, z1 minus z2 अगर आप करोगे तो what you will have, one और one cancel होगा, ये plus हो जाएगा, ठीक है. तो आपके पास ये two times हो जाएगा, तो numerator से भी two खत्म हो जाएगा. तो you will have only this number 2 pi. Sorry, it has to be
न्यूमरेटर में आपके पास क्या है, टू कैंसिल हो जाएगा, तो आई भी है आपके पास, ओके आपके पास इसमें आई भी है तो आई तो कैंसिल नहीं होगा, आई वहां से कैंसिल हो जाएगा, न्यूमरेटर में से ए ए ए भी कैंसिल हो जाएगा एलसीएम निकाल के, तो यू विल बी लेफ्ट ओनली विद दिस वन अपॉन, ये जस्ट लेट लेट मी पुट कंप्लीट एक्सप्रेशन हियर, आई डोंट थिंक इट हैज टू बी twice I upon A, it has to be 1 minus 1 plus 1 minus A square upon A, minus करना है अब आपको, I भी बाहर निकाल लूंगा मैं, ठीक है, तो I यहाँ already बाहर रख लेते हैं, तो it has to be minus का minus 1 है Z2 में तो plus हो जाएगा, plus 1 plus, it has to be A 1 minus A square, ठीक है, तो ये सारा कॉमन एलसीएम निकाल लीजिएगा, ठीक है, A आपके पास एक ही बार लिख लो तो नीचे A square आ जाएगा आपके पास, यहाँ पर कुछ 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 वेयर आई एम नॉट डूइंग इट इन अ करेक्ट वे, just a minute, I just, sorry, it is at 2 upon A, it's not 2i, it is 2 upon A Z1, it is not, it is just, ye 2 upon A hai, तो ये देखिए ये क्या बना आपके पास, 2 अपॉन ए, तो रेजिड्यू को दोबारा से कैलकुलेट करते हैं, दोबारा से लिखते हैं कि बस ये आपके पास है लिमिट, नॉट लिमिट, लिमिट को भी हटा दो, लिमिट का भी कोई यूज नहीं है, इट इज एक्जेक्टली इक्वल टू 2 अपॉन ए अपॉन जेड वन माइनस जेड टू, तो ये है आपके पास रेजिड्यू ऑफ एफ एट जेड वन, तो लेट अस फर्स्ट लुक एट जेड वन माइनस जेड टू क्या आता है, जेड वन माइनस जेड टू आपके पास आता है I बाहर लिख लेगा माइनस वन प्लस वन माइनस ए स्क्वेयर अपॉन ए, माइनस करोगे तो प्लस हो जाएगा, इट विल बी प्लस वन प्लस वन माइनस ए स्क्वेयर अपॉन ए, एलसीएम ए निकालो तो आपके पास वन और वन कैंसिल हो जाएगा, आपके पास टू टाइम्स सेम क्वांटिटी ऐड हो जाएगी, इट विल बी टू टाइम्स आई एंड इट विल बी वन माइनस ए स्क्वेयर अपॉन ए, अब इसको सब्सटीट्यूट करो वहां जेड वन माइनस जेड में तो आपके पास क्या आ जाएगा, दिस इंप्लाइज रेजिड्यू ऑफ एफ एट जेड वन इज इक्वल टू टू अपॉन ए वन अपॉन जेड वन माइनस जेड टू को करना है तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, इट विल बी ए अपॉन टू आई टाइम्स वन माइनस ए स्क्वेयर, तो ये क्लियर है, अब ए और के कैंसिल है, ये सारा कैंसिल है, तो व्हाट यू आर लेफ्ट विद वन अपॉन आई वन माइनस ए स्क्वेयर, ये रेजिड्यू आ गया, रेजिड्यू आपका आ गया, तो आप कॉशी रेजिड्यू थ्योरम से इंटीग्रल का जो वैल्यू आना था, इंटीग्रल का वैल्यू आना था 10 बाई कॉशी रेजिड्यू थ्योरम, कॉशी रेजिड्यू थ्योरम से जो आपके पास इंटीग्रल का वैल्यू है 0 टू 2 पाई, आई एम गोइंग टू राइट इट एज डी थीटा 1 प्लस ए साइन थीटा डी थीटा, जो कन्वर्ट करके आपके पास इंटीग्रल आया था, इंटीग्रल और यूनिट सर्कल
it was 2 upon a z square plus 2i upon a z minus 1 dz. ये आ गया आपके पास 2 pi i times sum of residues, but residue एक ही है. So it is residue of this function capital F at i. तो ये residue हमने कंप्यूट किया. ये residue आपके पास क्या आया? ये residue आपके पास आया 1 upon i square root of 1 minus a square. I और i cancel होगा. आपके पास आंसर है 2 pi upon 1 minus ए स्क्वायर. तो यहाँ आपको रियल और इमेजिनरी पार्ट कुछ नहीं, यहाँ डायरेक्ट आपके पास इंटीग्रल की वैल्यू आ जाती है 0 टू 2 पाई डी थीटा अपॉन 1 प्लस ए साइन थीटा आपके पास आ जाता है 2 पाई अपॉन 1 माइनस स्क्वायर रूट ऑफ 1 माइनस ए स्क्वायर. इज इट ओके? यस सर. ठीक है. सो इन ऑल यू हैव थ्री, मैंने तीन टाइप्स के इंटीग्रल्स आपको बता दिए जिनमें हम कॉशी रेसिड्यू और भी है इंटीग्रल्स अबाउट ब्रांच पॉइंट्स हैं, बट वी विल सी दैट लेटर के ब्रांच पॉइंट्स को आप पढ़ोगे अच्छे से तो देन वी विल बी एबल टू कंप्यूट. बट ये है आपके पास फर्स्ट टाइप आपके पास क्या आई थी इंटीग्रल्स की. टाइप वन हमने देखा था कि आपके पास इम्प्रॉपर इंटीग्रल है इस फॉर्म का पी एक्स x फॉर्म का है. ठीक है जी, वेर p और q जो हैं आपके पास पॉलिनोमियल्स हैं x में, कॉशी रेसिड्यू. इसमें सिंपली आप x को z से रिप्लेस करके आपको इसका सॉल्यूशन फाइंड करते थे. फिर आपके पास टाइप टू हमने जो की हमने वो आपके पास क्या था, वो भी इम्प्रॉपर इंटीग्रल था. बट यहाँ पर आपके पास क्या था, हियर इट वॉज अ फंक्शन ऑफ साइन थीटा. It was function of sin x or cos x. ठीक है, और simply sin x का या oblique cos x का upon it was some polynomial. ठीक है, तो फिर type 3 जो हमने करी, type 3 purely आपके पास it was definite integral 0 to 2 pi, और ये था function कोई sin theta में और cos theta में. दोनों की अप्रोचेस फाइनल जो एंड प्रोडक्ट है वो सेम है कि आपको इसको कॉम्प्लेक्स फंक्शन में कन्वर्ट करना है और फिर कॉशी रेसिड्यू थ्योरम अप्लाई करनी है. बट डिफरेंट बिगनिंग हर किसी की डिफरेंट है. जैसे टाइप थ्री में आपको थोड़ा सा चेंज है कि आपका यूनिट सर्कल पे आ जाता है थीटा इन जेड इक्वल्स टू आई थीटा सब्स्टिट्यूट करके साइन थीटा की आपको एक्सप्रेशन या कॉस थीटा की सब्स्टिट्यूट करनी. टाइप टू में आपको उसको किसी एक फंक्शन का रियल या इमेजिनरी पार्ट बन जाता है वो. तो जैसे हमने इस टाइप टू में हमने ये इंटीग्रल किया था माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी कॉस थीटा एक्स स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर डी थीटा. तो आपको ये भी पूछा जा सकता है कि आप इसको निकालो कॉस की जगह साइन थीटा. तो जिस इंटीग्रल का हम इस फर्स्ट कॉस थीटा वाले इंटीग्रल को हम जिसको रियल पार्ट मानते थे तो ये साइन थीटा वाला उसका इमेजिनरी पार्ट आए. तो करना अपने सेम है, कोई डिफरेंट चीज नहीं करनी उसके लिए, सेम करना है. बस लास्ट में जब रियल पार्ट निकालते थे तो आपका कॉस थीटा अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन आ जाता था, नो नीचे वाले में आपके पास उसका इमेजिनरी पार्ट आ जाए. ठीक है जी, तो ये टाइप्स हैं आपके पास इंटीग्रल्स की. कुछ एक्सरसाइजेस हैं जो आपके मैं बुक से, चर्चिल की बुक से आपको देखनी है और गैमजन की बुक से भी आप देखिएगा इन इंटीग्रल्स को एंड ट्राई टू सॉल्व एटलीस्ट दो दो तीन तीन इंटीग्रल हर टाइप के. आप खुद से सॉल्यूशंस फाइंड करो सो दैट आपका हाथ उन पे बैठ जाए, देन इट विल बी ओके टू यू टू कंप्यूट दीज इंटीग्रल्स बाय यूजिंग कंटूर.